We are here to attend the in-house training program and the topic is learning disabilities. Disabilities or ability, you know that the two words ability, saksham hona or disabilities, asaksham. So, aaj hum point pe baat karenge asakshamta. Ye regarding the students or childs. So, first of all, we should talk about the word in learning disabilities. So learning disabilities are a disorder and affect the ability to understand or use a spoken, written language, do mathematical calculation, coordinating movement or direct attention. These are the things. Disability disorder affect ability of understanding. समझने कोई भी चीज को समझने की जो क्षमता होती है जो एबिलिटी होनी चाहिए वो नहीं होती वीक होती है कमजोर होती है स्पोकन बहुत जल्दी जो डिसेबिलिटीज है बोल नहीं सकते बोलने में परेशानी होती है एंड द लैंग्वेज मैथमेटिकल कैलकुलेशन 2 + 2 + 4 अगर आप उसको कहिए 2 + 2 - 2 तो शायद वो कंफ्यूज हो जाएगा कि 2 + 2 जोड़ेंगे या माइनस करेंगे तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी एबिलिटी डिसेबिलिटीज में आती है एंड कोऑर्डिनेटिंग मूवमेंट डायरेक्ट अटेंशन मूवमेंट में भी कोऑर्डिनेशन नहीं होता बराबरी नहीं होती है अटेंशन डाइवर्ट होते रहता है क्लास में बच्चे पढ़ रहे हैं या आप स्पीच दे रहे हैं तो जो अटेंशन स्टूडेंट्स का क्लास में होना चाहिए तो वो अटेंशन नहीं होता पहले वाले इन हाउस ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम लोगों ने बात की थी एक्टिव और निगेटिव की और पॉजिटिव की बॉडी लैंग्वेज सो इफ यू आर डिलीवरिंग समथिंग इन द क्लास रूम सो सम स्टूडेंट आर नॉट अटेंशन दे आर डिंग डाइवर्टेड they are also a kind of disabilities. A learning disability is a neurological disorder. Neurological disorder means the message body से brain को जाना और brain से body को message का आना इसको बोलते हैं ये carry कौन करता है neurons carry करते हैं जो body से message brain को देते हैं और brain body को message देती है कि आपको action क्या करना है तो this is a neurological disorder. Which affect the brain's ability to send and receive the message. Suppose you are delivering something, you are asking something to you. तो ये message brain को जाएगा, काम सुनता है और neurons इसको brain तक पहुंचाते हैं. ये आदमी, ये सब कुछ पूछ रहे हैं और आपको बोलना है. तो brain body को या mouth को ये indicate करता है कि आपको क्या बोलना है. तो इसमें जो message आने का और जाने का process है, ये क्या होता है? Disturb हो जाता है. A child with a learning disabilities may have difficulties in reading. पढ़ने में उसको परेशानी होगी अगर students इस disabilities से ग्रसित है लिखने में परेशानी हो सकती है speaking, listening, understanding, mathematical concepts and with general comprehensions. Learning disabilities is a reduced intellectual ability. Household task, घर में भी कोई काम करना हो तो शायद जो डिसेबिलिटीज हैं लर्निंग डिसेबिलिटीज उनसे ये प्रॉब्लम होती है सोशलाइजिंग नहीं कर पाते हैं अपने आप को मैनेजिंग द मनी पैसे का ट्रांजेक्शन और पैसे को मैनेज करना दे आर क्रिएटिंग एंड दे आर हैविंग सम प्रॉब्लम्स विच इफेक्ट समवन फॉर देयर होल लाइफ डिसेबिलिटीज इज स्टार्टेड फ्रॉम द बर्थ मे बी इन द इनसाइड ऑफ द मदर वूम एंड इट शुड बी परसिस्ट अप टू द डेथ Well, next slide, sir. Now we should discuss about the symptoms and indicators of the learning disabilities. Many children have a difficulty of reading, writing or other learning related tasks to some point, but it does not mean they have a learning disabilities. कुछ ही student को ये problem हो सकती है कि वो थोड़ा देर से बोल सकता है, लिखने में थोड़ी problem हो सकती है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, उससे हम इसका अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो लर्निंग डिसेबिलिटीज से ग्रसित है या बिलोंग करता है। A child with learning disabilities often have several related signs and symptoms. बहुत सारे साइन और सिम्टम्स हैं उसके। So पहला है, following the difficulty with reading or writing, पढ़ने में और लिखने में दोनों में परेशानी हो सकती है उसको। We have a that kind of student in our class. Many classes, I have seen the student, those who are unable to read and those who are unable to write.
So this is the first sign and symptoms. Second one is virtually okay. Problems with math skills. जोड़ घटाओ गुणा भाग जो हम मैथ में कराते हैं छोटे बच्चों को उनमें उनको दिक्कत होती है तो कैलकुलेशन में भी प्रॉब्लम होती है. ये भी एक साइन एंड सिम्टम्स है डिसेबिलिटीज का. डिफिकल्टी रिमेंबरिंग याद करना. कोई टास्क आप देते हैं उसको याद करने का वो बोलता है कि सर सुबह याद किए दोपहर में भूल गया. सर रात को याद किए थे अभी से भूल गए. दिस इज ऑल्सो ए डिसेबिलिटी. द सिम्टम्स नेक्स्ट इज प्रॉब्लम पेइंग अटेंशन. क्लासरूम्स में अक्सर ये हम देखते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जब टीचर्स अपनी स्पीच दे रहे हैं या किसी टॉपिक को पढ़ाते हैं तो कुछ ही बच्चों का अटेंशन आपके तरफ होता है या ब्लैक बोर्ड की तरफ होता है बाकी कुछ न कुछ इधर उधर कुछ करते रहते हैं. तो दिस इज ऑल्सो इट्स ए सिम्टम्स ऑन साइन ऑफ द डिसेबिलिटीज. नाउ ट्रबल फॉलोइंग इंस्ट्रक्शंस. आप होमवर्क देते हैं टास्क देते हैं वो करके नहीं आता तो जो इंस्ट्रक्शन आपका है वो फॉलो नहीं करता है स्टूडेंट्स. आफ्टर दैट डिफिकल्टी विद कॉन्सेप्ट रिलेटेड टाइम एंड द प्रॉब्लम्स स्टेइंग ऑर्गेनाइज्ड. ये जो सिम्टम्स है स्टेइंग ऑर्गेनाइज्ड. समटाइम्स यू हैव सीन दैट व्हेन यू आस्क दैट साइन द डायरी बोलेगा डायरी छूट गई. आप फेयर कॉपी मांगिएगा बोलेगा सर फेयर कॉपी नहीं गई चलने से मैं भूल गया. तो ऑर्गेनाइज नहीं कर पाता स्टूडेंट्स वैसे स्थिति. सो दिस इज ऑल्सो ए साइन एंड सिम्टम्स ऑफ द डिसेबिलिटीज. ए चाइल्ड विथ ए लर्निंग डिसेबिलिटी ऑल्सो मे एग्जिबिट वन और मोर द फॉलोइंग. सिर्फ इतना ही नहीं है इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं. जैसे इम्पीटस बिहेवियर. इम्पीटस बिहेवियर उसका व्यवहार. व्यवहार का मतलब इम्पीटस मीन्स व्हाट. इम्पीटस बिहेवियर विदाउट थिंकिंग कुछ भी सोचा नहीं सोचने से पहले ही वो अपना चित कर देता है विदाउट थिंकिंग. इन एप्रोप्रिएट रिस्पॉन्सेस इज इन स्कूल और सोशल सिचुएशन. ये पॉइंट तो देखा. ओके एप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स और स्कूल और सोशल सिचुएशन. डिफिकल्टी फाइंडिंग द राइट वे टू से समथिंग. कुछ अगर उसको कहना है तो कैसे कहा जाए किस तरीके से कहा जाए उसको इसमें डिफिकल्टी होती है. डिफिकल्टी टू स्टे ऑन टास्क. अगर कोई टास्क देते हैं हम किसी को बच्चों को तो उस पर वो स्टिक नहीं रह पाते डिफिकल्टी होती है उनको. इमैच्योर वे ऑफ स्पीकिंग. बात करने का जो तरीका है कुछ बोलना है टीचर्स को या कहीं कुछ करना है तो उसमें मैच्योरिटी नहीं आती इमैच्योरिटी होती है. डिफिकल्टी लिसनिंग वेल. आप बोलते हैं कुछ वो सुनता है कुछ तो बहुत अच्छी तरीके से वो चीज़ें सुन नहीं पाता है. प्रॉब्लम्स डीलिंग विथ न्यू थिंग्स. कोई चीज कोई नई चीज आप बताएंगे तो उसको उसको डील करने के साथ प्रॉब्लम होती है. दिस साइन ऑल्सो आर नॉट एनफ टू डिटरमाइन दैट ए पर्सन हैज ए लर्निंग डिसेबिलिटी. इतने पॉइंट्स के बाद भी हम डिटरमाइन नहीं कर सकते कि वो पर्सन वो बच्चा लर्निंग डिसेबिलिटीज से ग्रसित है. ए प्रोफेशनल असेसमेंट इज नेसेसरी टू डायग्नोस ए लर्निंग डिसेबिलिटी. एक प्रोफेशनल अप्रोच चाहिए जो इस चीज को पकड़ सके बता सके कि लर्निंग डिसेबिलिटीज है या नहीं है. फॉर दिस रीजन लर्निंग डिसेबिलिटीज असेसमेंट मस्ट टेक इन अकाउंट whether a student is bilingual or a second language learner. Bilingual यानी दो लैंग्वेज या एक सिंगल कोई सेकेंड लैंग्वेज जिसमें वो चीज समझ सकता है या हम उसे समझाने की कोशिश कर सकते हैं. Below are some common learning disabilities and the sign associated with them. नीचे हम कुछ बात करेंगे सर देख रहे साइन एंड सिम्टम्स ऑफ द डिसेबिलिटीज. द फाइव डीज लाइक डिसलेक्सिया डिसग्राफिया डिसकैल्कुलिया एंड डिसप्रैक्सिया. एक और है लास्ट में भी मैं बाद में बात करता हूँ. तो ये जाता है एंड लास्ट वन इज डिसप्रैक्सिया. डिसलेक्सिया डिसग्राफिया डिसकैल्कुलिया एज वेल एज डिसप्रैक्सिया. हमने सर एक्सप्लेनर्स
This is the 5 D's which we can understand about the learning disabilities. So first one we should discuss about the dyslexia. People with dyslexia usually have trouble making the connections between letters and sound with spelling recognizing word. एक मूवी आई थी आपने देखी होगी तारे जमीन पर. That all movie are based on disabilities. बहुत meaningful movie थी और जिसने भी देखी होगी वो disabilities पे ही based है. उसमें जो hero है they are he is the teacher in that movie. वो teacher है और एक बच्चा है जिसको इस तरीके की problem होती है. वो A को उल्टा करके लिखता है. क का पेट इधर बनाना है तो उल्टा बनाता है. These are the signs and symptoms which comes under the dyslexia. Dyslexia shows other signs also. Conditions they may improve. इसके other signs भी हैं. Failure to fully understand others say. दूसरा क्या कह रहा है, टीचर क्या समझा रहा है, क्या बोल रहा है, वो उसके समझ के बाहर होता है, वो नहीं समझता. Disorganized, written and spoken language, लिखता है कुछ, बोलता है कुछ, तो ऑर्गेनाइज नहीं है कि मैंने जो लिखा वही बोल रहा है. डिले टू स्पीक, आप उसको पूछिएगा कुछ चीज क्लास में तो बहुत देर से बोलने की कोशिश करें, बहुत जल्दी नहीं रिस्पॉन्स आती. डिले टू स्पीक. पुअर सेल्फ एक्सप्रेशन, बॉडी का जो एक्सप्रेशन है, फेस का जो एक्सप्रेशन है वो भी बहुत पुअर होता है. ट्रबल लर्निंग फॉरेन लैंग्वेज लाइक इंग्लिश, हमारे यहाँ तो ये फॉरेन लैंग्वेज है, हम इसी में स्पीच डिलीवर करते हैं तो उसको ये समझने में दिक्कत होगी. आई हैव सीन मेनी स्टूडेंट्स इन द क्लास 3 ऑल्सो, आई हैव ट्राइड टू कम अप, कुछ तो ग्रोथ हुए बहुत अच्छे, उनको पढ़ने नहीं आता था बिल्कुल. इंग्लिश का एक वर्ड एक लाइन भी नहीं पढ़ सकते. स्लोनेस इन लर्निंग सेंस, राइम्स जो आप देते हैं याद करने के लिए उसको बहुत देर से याद होती है, स्लो प्रोसेस हो जाती है लर्निंग की. पुअर स्पेलिंग, स्पेलिंग भी पुअर होगी, गलत लिखेगा, आप सही भी लिखाएंगे तो भी गलत लिखता है. अनेबल टू रिमेंबर फोन नंबर्स एंड एड्रेस, उसको पूछिए तुम्हारे पापा का नंबर क्या है तो शायद नहीं बता पाए, कहाँ रहते हो, कहाँ घर है वो शायद नहीं बता. तो दिस इज कम्स अंडर द डिसलेक्सिया. द अदर साइन एंड सिम्टम्स, द पर्सन डोज एंड द चाइल्ड डोज हु सफर फ्रॉम लर्निंग डिसएबिलिटीज. नाउ वी शुड डिस्कस अबाउट डिसग्राफिया. Dysgraphia is the characteristics boy problem with writing. ये सिर्फ लिखने का problem है. This disorder causes child to be tense and acknowledge when holding pen and pencil. जब आप उसको दीजिएगा कि पेंसिल पकड़ो और पेन पकड़ो और ये वर्ड लिखो तो वो बहुत टेंशन में आ जाता है, इसको कैसे पकड़े कैसे लिखे. This is comes under the dysgraphia. इसके अंदर इसके अलावा भी इसके और साइन एंड सिम्टम्स हैं. पहला है A strong dislike of writing or drawing. आप जैसे कुछ बोलेगा कि राइट करो या कुछ फिगर बनाओ तो वो डिसलाइक करे, ना ना अंदर से हो सकता है आपके सामने या टीचर के सामने नहीं बोले कि मैं नहीं करूँगा, लेकिन फीलिंग उसकी आती है कि ये कहाँ से बला मुझे गले पड़ गई. प्रॉब्लम्स विद ग्रामर, ग्रामर में प्रॉब्लम हो सकती है उसको. ए क्विक लॉस एनर्जी, बहुत जल्दी थक जाए, दो लाइन लिखेगा नहीं कि बोलेगा आप नहीं, पेरेंट्स को बोलेगा आप थक गए आप सोएंगे या खाएंगे या कुछ भी इस तरीके की बातें ऐसे चाइल्ड करते हैं. सेइंग वर्ड्स और लाउड वाइल राइटिंग, लिखेगा तो बोलते हुए लिखता है, तेज बोलता है, ऐसे स्टूडेंट्स जो डिसेबिलिटीज इस डिसग्राफिया से जो उनका साइन है, तो जब लिखेगा तो बोलते हुए लिखता है और लाउडली बोलता है, तेज बोलेगा. नाउ डिस्कैल्कुलिया, this disabilities include problems understanding basic arithmetic concepts, math mein ye aata hai, such as fraction, agar aap dekhte hain numbers, lines and positive and negative numbers, ye math se related problem hai, disabilities hai jo aati hai,
डिस्कैल्कुलिया। इसके अंदर और अदर साइन एंड सिम्टम्स आते हैं, डिफिकल्टी विथ मैथ रिलेटेड प्रॉब्लम्स, ट्रबल इन कैश ट्रांजेक्शन। आप उसको बोलेगा कि ये 100 रुपीज है काउंट करो, तो शायद वो नहीं काउंट कर पाए। उसको बोलेगा कि इसमें से 70 रुपीज मुझे दे दो, 30 रुपीज तुम अपने पास रखो, तो शायद वो कन्फ्यूज कर जाएगा कि 70 कितना होगा और 30 कितना होगा। तो कैश ट्रांजेक्शन में प्रॉब्लम होती है, बिकॉज ये साइंस जो शो कर रहा है डिसकैल्कुलिया, इट्स रिलेटेड टू कैलकुलेशन। ये कैलकुलेशन किसी भी तरह का हो सकता है, चाहे वो कैश से रिलेटेड हो या मैथ से रिलेटेड हो या कोई भी। Saying words out loud, okay. Trouble with logical information sequence. Trouble with understanding the time sequence of event. कौन सा काम किस समय में करें? अगर सुबह मुझे स्कूल जाना है तो मुझे बैग सही करना है, उसमें क्या चीजें हैं क्या नहीं है, तो उसको ये चीजें समझ में नहीं आती, जो मिला अपना भरा और चल गया, तो टाइम के साथ वो अपने आप को मैच नहीं करता। नेक्स्ट है डिस्प्रैक्सिया। डिस्प्रैक्सिया, ए पर्सन विद डिस्प्रैक्सिया हैज ए प्रॉब्लम ऑफ विथ मोटर टास्क सच एज हैंड आई कोऑर्डिनेशन। सम अदर सिम्स ऑफ इंप्रूव, इसमें कुछ बता दो, हैंड और आई कोऑर्डिनेशन। आप किसी बच्चे को पजल उजल देते हैं करने के, तो उसमें कोऑर्डिनेशन आंख का और हाथ का होना बहुत जरूरी है। एक एग्जांपल और भी है कि एक वुडन बॉक्स होता है, उसमें छोटे छोटे होल्स होते हैं और कुछ नेल्स दे दिए जाते हैं स्टूडेंट्स को, बच्चों को, और उस नेल्स को उस होल्स में डालना होता है। दिस इज द कोऑर्डिनेशन ऑफ आई एंड हैंड। ठीक है, हैंड से वो पकड़ सकता है, उसमें डालेगा, लेकिन अगर आई का कोऑर्डिनेशन नहीं है तो शायद वो नेल्स होल में नहीं जाएगी। तो आई एंड हैंड्स का कोऑर्डिनेशन, इसमें सुई में धागा डालना, एग्जैक्टली, दिस इज आल्सो ए दिस काइंड ऑफ सिम्टम्स। इसमें और भी सिम्टम्स हैं, जैसे प्रॉब्लम ऑर्गेनाइजिंग वन सेल्फ एंड वन थिंग्स, ब्रेकिंग द थिंग्स, चीजों को तोड़ना। बहुत बच्चे, आप कुछ खरीद के दीजिएगा, वो घंटों के अंदर उसको उसका सर्जरी करके खत्म कर देता है। दिस इज आल्सो ए काइंड ऑफ डिसएबिलिटीज, ब्रेकिंग द थिंग्स। मैं एक स्टूडेंट को ऐसा देखा हूँ, पटना में मैं जब था तो एक फ्लोर पे बच्चे रहते थे, तीन थर्ड या फोर्थ फ्लोर था उस लेडी का, उसका छोटा बच्चा था, तो खिलौना से क्या करता था ना, मम्मी को, मम्मी जस्ट सी इट्स फ्लाइंग, और नीचे फेंक देता, ऑल द टॉयज आर जस्ट लुक इट, मम्मी सी दिस इज द फ्लाइंग, और वो टूट जाए। तो दिस तरीके की थिंग्स होती है, डिसेबिलिटीज में आएगी, प्रॉब्लम ऑर्गेनाइजिंग, ब्रेकिंग द थिंग्स, ट्रबल विद हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन सच एज असेंबल पजल्स, कोऑर्डिनेटिंग विद इन द लाइंस। आप फोर लाइन और टू लाइंस बोलते हैं ना लिखने के लिए, बच्चों चार लाइन में ये वर्ड ऐसे छुएगा, ये वर्ड ऐसे जाएगा, तो उसको ऐसे बच्चे को देखिएगा, को कभी लाइन का ऊपर वर्ड चला जाएगा, कभी उसके नीचे आ जाएगा, तो वर्ड को लाइन्स के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं कर पाता। पूर बैलेंस, बॉडी की बैलेंस पूर होगी ऐसे बच्चों को, अगर आप उसको बोलिएगा चुपचाप खड़े रहो, आई हैव सीन इन माय क्लास 7 or 8 or 9, इवन आई हैव सीन इन 11th क्लास स्टूडेंट, दे आर स्टैंडिंग नॉट, दे आर जस्ट ट्रेवलिंग, किसी का पैर हिलते रहता है, कोई ऐसे ऐसे हिलते रहेगा, इस तरह की चीजें स्टूडेंट्स में होती है। बैलेंस पुअर होगा, सेंसिटिविटी टू लाउड, बहुत तेज बोलेगा तो उसको शिवलिंग या कुछ हो सकती है। रिपीटेटिव वॉयस लाइक टिक टॉक, लाइक वॉच, उसकी आवाज घर में रहेगा तो ऐसे बोलते रहेगा जैसे घड़ी टिक टिक कर रही है, इरिटेटिंग होता है। How to recognize early sign of learning disabilities? हम इसको पहले से कैसे समझ सकते हैं, इसको कैसे रिकॉग्नाइज कर लें early sign? तो सबसे पहला है learning disabilities are usually not diagnosed। इसको diagnose करना बहुत tough है, और earlier मैंने आपको बताया कि disabilities is not being treated।
इसका कोई इलाज नहीं, पहली बात, राइट। सो लर्निंग डिसेबिलिटी आर यूजुअली नॉट डायग्नोस्ड अंटिल स्टूडेंट हैव बीन इन स्कूल और अबाउट 3 इयर्स, या कोई स्कूल में है या 3 साल का है, बट दे आर ऑफन अर्ली साइन ऑफ डिसेबिलिटीज दैट पेरेंट्स में नोटिस। ये पेरेंट्स नोटिस कर सकते हैं अगर वो बहुत विजिलेंट हैं तो, कि बच्चे में क्या डिसेबिलिटीज है, क्या प्रॉब्लम है, उसको ये नोटिस किया जा सकता है। जैसे हाउ द कंट्रीब्यूट रिस्क फैक्टर्स एंड लर्निंग डिसेबिलिटीज इंक्लूड, फैमिली हिस्ट्री ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटीज, चलिए छोड़ दो अनुभव है, फैमिली हिस्ट्री ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटीज, फैमिली हिस्ट्री, अगर फैमिली में या परिवार में कोई इस तरीके से है तो बच्चों में चीजें आएंगी। बच्चों में दो तरह से आती है चीजें, एक पैरेंटल साइड से और एक मटेरियल साइड से। तो एक माँ का उसके मामा के घर में भी अगर नाना नानी मामा के साथ अगर इस तरह की चीजें हैं तो उस बच्चे में आ सकती हैं, और पैरेंटल साइड से दादा दादी चाचा के पास भी अगर इस तरह की चीजें हैं तो वो कैरी फॉरवर्ड होकर बच्चों में आ सकती है। फैमिली हिस्ट्री ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटीज, इंजुरीज ऑफ लॉन्ग टर्म इलनेस, अगर बच्चा बहुत दिनों तक बीमार है या बहुत कोई इंजरी ऐसी हो गई है तो इस तरह की डिसेबिलिटीज हो सकती है। पैरेंटल सब्सटेंसेस अब्यूजेस, घरों में लड़ाई झगड़ा कॉमन है, तो अगर इस तरीके की फैमिली है और बच्चे छोटे हैं और पेरेंट्स आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, अब्यूज करते हैं एक दूसरे को, तो इसका इफेक्ट बच्चों पे आता है और हो सकता है कि वो इस तरीके की डिसेबिलिटीज के से ग्रसित हो सकता है। पुअर पेरेंटल एंड मेडिकल केयर एंड न्यूट्रिशन, लुक आफ्टर द चाइल्ड, पुअर पेरेंटल का मतलब यही होता है कि या तो बच्चों को आप बहुत तरीके से नहीं देखते अच्छे तरीके से, क्या न्यूट्रिशन की जरूरत है उसको ये हम नहीं देते, रेगुलर चेकअप नहीं होता। मेरी स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पहले बहुत स्ट्रिक्ट किया, अब तो बहुत कम हो गया है, मैक्सिमम 80% बच्चे अपने लंच में मैगी ही लेके आते हैं, इज द मोर डेंजरस, इट्स लीड्स टू अदर डिसएडवांटेजेस। यस, हरी सब्जी इज कंपल्सरी जो भी है। सबसे पहली बात है कि गलती तो बच्चों की मैं दे ही नहीं सकते ना, क्योंकि उनको तो कोई सेंस नहीं है। ये पैरेंटल साइड से मैं बोल रहा हूँ, मैगी ही मैक्सिमम लाते हैं, क्यों, मम्मी को सबसे आसान है मैगी बना देना, 5 मिनट में बन जाएगा, पैक किया लेके भाग जल्दी से, टेंशन का सुबह उठना पड़ेगा, उसके लिए अच्छा लंच बनाना पड़ेगा, बच्चा 6 घंटा 7 घंटा स्कूल में रहता है, मैगी मैगी लाना बंद करो नहीं तो लंच नहीं करना, तो अभी बहुत सारे बच्चे मैगी नहीं लाते। डिसेबिलिटीज का शिकार नहीं हूँ फिर भी बहुत खिलौना तोड़ा हूँ। ओके, जो पटना वाला बच्चा का कहानी सुना रहे थे ना, वो हम घर से गए थे। सो पैरेंटल सब्सटेंस अब्यूज, पुअर पैरेंटल, मेडिकल, सबसे बड़ी बात है, देखिए मेडिकल की बात, बच्चों को हम लोग पूछते हैं नकल क्यों नहीं आया, तो सर बुखार लग गया, तो दवा खाया, अब तो खाए कहाँ से खाए, तो गए थे मेडिकल स्टोर पे ले, दिस इज वेरी बैड, ठीक है बुखार आपका एक दिन में ठीक हो गया लेकिन वो फिर परसिस्ट करेगा। तो चीजों को समझने, ओरिजिनेशन कहाँ है, बुखार आया तो क्यों आया, इसका रीजन समझने की कोशिश करनी चाहिए, और झोला छाप डॉक्टरों से तो जरूर बच के रहना चाहिए, राइट, अगर कोई चीज होती है तो। इस तरह के पेरेंट्स हमारे हैं और इसमें गलती तो मैक्सिमम पेरेंट्स की ही। एक्सपोजर टू एनवायरमेंटल टॉक्सिन्स, एनवायरमेंटल टॉक्सिन्स से मतलब है कि एटमॉस्फेयर अगर बहुत पॉल्यूट है तो इसका असर भी बच्चों के दिमाग पे पड़ता है, तो इसका भी असर आता है जिससे डिसेबिलिटीज
आती है एंड एब्यूज एंड नेग्लेक्टेड. सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं बोल रहा हूँ इवन द टीचर्स ऑल्सो. हम कभी कभी स्टूडेंट को ये बोलते हैं तेरे से नहीं होगा छोड़, ऐसा बोलते हैं, ऐसा नहीं बोलने का. एब्यूज नहीं करना बच्चों को, बच्चों को कभी एब्यूज नहीं करेंगे. तारे जमीन पर जो मूवी मैंने बताई है उसके पेरेंट्स ऐसे ही करते थे उस बच्चे के साथ. टीचर्स ने वहां पे इनिशिएटिव लिया और वो बच्चा टीचर के हिसाब से हमें ये चीजें समझनी पड़ेगी. तो हम किस बच्चे को किस तरीके से ट्रीट करें. हर बच्चा एक तरीके से ट्रीट नहीं होता. कोई थप्पड़ खा के पड़ जाता है और कोई प्यार से भी पढ़ जाते हैं. तो प्यार से भी पढ़ने वाले बच्चे हैं, थप्पड़ खा के भी पढ़ने वाले बच्चे हैं. ये डायग्नोस करना हमें है कि किसको थप्पड़ देना है और किसको प्यार देना है. सर क्वेश्चन है, क्या थप्पड़ दे करके बच्चों को पढ़ाया जा सकता है? पढ़ लिख करके थप्पड़ दे करके बच्चों को पढ़ाया जा सकता है? सर मैं इसका जवाब आपको देता हूँ. एक कोटेशन है सर, स्पेयर द रॉड स्पॉइल द चाइल्ड. बिल्कुल पढ़ाया जा सकता है. बच्चे थप्पड़ से भी पढ़ाया जा सकते हैं, क्या से भी पढ़ाया जा सकता है. उनका केंद्रीयकरण होगा किसका? बच्चे का. बिल्कुल, लेकिन ये अब सवाल है कि आप थप्पड़ किस रेशियो से और कितना दे रहे हैं उससे भी तो देखिए. मैंने एक कोटेशन दिया ना, ये कोटेशन बहुत बड़े राइटर का लिखा हुआ है, मैं थोड़ा नाम बोल रहा हूँ. स्पेयर द रॉड स्पॉइल द चाइल्ड. यस टीचर थे स्क्वायर और हाथ दोनों ही टूटा और चेयर पर बैठ कर पढ़ाए थे फिजिक्स सब लोग पढ़ाए. लेकिन सबसे आश्चर्य की बात थी सर, सबसे आधे अगर डरते थे लड़के तो उसी टीचर से. वो ठीक है, मैं किसी बच्चे को मारता हूँ बहुत कम. बैठ जाइए, मेरा एग्जाम्पल लीजिए ना. इसी आप मारे नहीं होंगे आज. मैं क्या बोल रहा हूँ, इवन 11 एंड 12 क्लास मैंने कभी थप्पड़ नहीं लगा होगा 9th और 10th 11 12 को, बट मैं क्लास के सामने खड़ा हो जाऊंगा तो वो चुप हो जाते. सर कल का ये चीजें आती है कि हाउ टू ट्रीट, आप उसको कैसे ट्रीट करते हैं. आपका गोवा हाईकोर्ट बच्चों को मारना उचित ठहराया है. एग्जैक्टली मैं बोल रहा हूँ. और ये बड़े बड़े लोगों का और रिसर्चर का ये कहना है, कोटेशन है कि मैंने आपको बताया ना, स्पेयर द रॉड स्पॉइल द चाइल्ड. अब इसका मतलब ये नहीं कि रॉड लेके 24 आवर्स उसके पीछे ही लगे रहे, तब तो वो खराब हो जाए, तब तो वो बर्बाद हो जाए. जहाँ जरूरत है वहाँ रॉड दीजिए. दूसरी चीज ये है कि हैंड कैसा होना चाहिए. आयरन हैंड विद वेलवेट ग्लोव्स. हाथ आपका आयरन जैसा हो, इसके ऊपर वेलवेट की ग्लोव्स होनी चाहिए ताकि उसको भी फील हो सूदिंग इफेक्ट. यस सर, बच्चों से सबसे ज्यादा प्यार करता कौन है? उसके पेरेंट्स करता है या उसके टीचर करता है? बैठ जाइए, इसका भी जवाब देता हूँ सर. सर जवाब देता हूँ. अभी वो प्रश्न जो आया मैं बता रहा हूँ, मालूम नहीं होता बस मैं अभी बता रहा. देखिए देखिए, एक टीचर और एक डॉक्टर प्यार करेगा तो टीचर पढ़ा नहीं पाएगा, और डॉक्टर अगर अपने पेशेंट से प्यार करेगा तो उसका इलाज नहीं कर पाएगा. प्यार हम नहीं कर सकते, प्यार तो उसको पेरेंट्स ही करेंगे. लेकिन उनको तरीके नहीं आते. अब वो अलग बात है कि किसी को तरीके नहीं आते, आपको सिखाना पड़ेगा सर. आप अपने बच्चे को प्यार करते हैं? जो कम्प्लीट फूड है वो दे नहीं पाती है पेरेंट्स उनके, प्यार तो बहुत करते हैं पर उनको मालूम नहीं है कि कैसे उनको क्या प्रोवाइड करें. टीचर्स को ये चीज मालूम रहती है, वो तरीके मालूम है कि कैसे बच्चे का स्टूडेंट को आप ही प्रमोट कीजिए. टीचर से पेरेंट्स से बाय टेलीफोन बात कर सकते हैं. अभी तो ये टाइम है कि भाई अपने बच्चों को ऐसा मत करिए, आगे वाले समय में बच्चे खराब हो सकते हैं. मैक्सिमम टाइम बैक बोलो.
अंगद सर, सर बच्चे की आपने बोला ना कि मैं अपने बच्चों से प्यार करता हूँ, उनको हरी सब्जी देता हूँ, आप डरते हैं उसके खराब सेहत से, इसको प्यार नहीं बोलते। जो एजुकेट है, जो जानता है, वो अपने बच्चे के साथ ऐसा पढ़े नहीं है। बच्चों के साथ इस तरह से भी नहीं होगी, बच्चों को हमेशा अब्यूज ही करते रहे, उसको नेग्लेक्ट ही करते रहे, तो ये भी इसका भी असर बच्चों के दिमाग पे पड़ता है और डिसेबिलिटीज डेवलप होने लगती है। इसको मॉनिटर करने के लिए अर्ली चाइल्डहुड क्लियरली शुड बी मॉनिटर। अर्ली चाइल्डहुड में हम इसको मॉनिटर कर सकते हैं, जैसे डेवलपमेंट डिले इफ एनी ऑफ द फॉलोइंग कैन सजेस्टेड टू पोटेंशियल फॉर लर्निंग। ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट, ग्रॉस मोटर में क्या होता है, लार्ज मसल मूवमेंट, हाथ पैर का मूवमेंट कैसा है। अगर आपको लगता है कि ये नॉर्मल से एबनॉर्मल की तरह है तो आप वहां पे उसको चेक कर सकते हैं, ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट। फिर है, इसमें आता है स्टैंडिंग, वॉकिंग, पुलिंग अप, किसी चीज को खींचना, खड़े होना, ये ग्रॉस मोटर। फाइन मोटर, स्मॉल मसल्स मूवमेंट्स सच एज ग्रैप्टिंग द ऑब्जेक्ट्स, किसी भी चीज को पकड़ना है तो अगर वो पकड़ पाता है बेहतर तरीके से या नहीं पकड़ पाता है, इसको भी ध्यान देना पड़ेगा। Then, moving finger and toes, उंगलियों का movement, ये ऐसा है या नहीं, अगर इसमें कहीं कोई problem है तो ये sign, symptoms हो सकता है। Communication, ability to understand language or speech, used to speech, cognitive skills हो सकती है, ability to think, सोच, solve the problems। अगर कोई problem है और उसको solve नहीं कर पाया क्योंकि वो सोचता ही नहीं है कि इसको कैसे solve कर रहा है, तो दिस इज द कॉग्निटिव स्किल्स। एंड लास्टली सोशल एंड इमोशनल, सोशल कैसा है, आसपास का समाज कैसा है, इमोशंस घर में या बाहर में कैसे हैं, इसका भी इफेक्ट बच्चों के ब्रेन पे पड़ता है। ये डिलेड कब प्रॉब्लम होगी, व्हेन डिलेड आर ए प्रॉब्लम, हियर इज अ माइंड डिफरेंस इन डेवलपमेंट अमंग द चिल्ड्रन आर नॉर्मल, consequently moderate, not actually problems. It is important to aware the typical development. Suppose करिए कोई बच्चा अगर कोई चीज पकड़ नहीं पा रहा है, अच्छे से खड़ा नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको disabilities होगी। हो सकता है कि कुछ महीनों के बाद वो फिर से इस तरीके की चीजें बेहतर तरीके से कर सकता है। It's important to aware of the typical development when you notice if any early childhood possible delay may occur. अगर आपको अर्ली चाइल्डहुड में ये चीजें देखती हैं तो इसमें देर नहीं करेगी, और देर अगर करेंगे तो शायद डिसेबिलिटीज बढ़ सकती है। तो इसमें क्या कर सकते हैं, रूटीन चेकअप कैन डिटेक्ट लर्निंग डिसेबिलिटीज एंड डिले। बच्चों का रूटीन चेकअप, अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया, तबीयत खराब हुआ, दुकान से दवा खरीद के लाया, तबीयत ठीक हो गया, स्कूल ले लिया, दिस इज नेग्लिजिबल अप्रोच। ठीक है, अगर आपको टाइम नहीं है, आपने एक दो बार ऐसा किया, बट इट शुड बी प्रॉपर चेक बाय द एजुकेटेड डॉक्टर, नॉट झोला छाप डॉक्टर। सो योर पेडियाट्रिशियन विल एग्जामिन योर बेबी एट बर्थ टू चेक विजुअल साइंस योर चाइल्ड, रेगुलर चेकअप ऑफ चाइल्ड, डॉक्टर मॉनिटर अबाउट द फिजिकल डेवलपमेंट, कॉग्निटिव फंक्शनिंग, विजुअल स्पीच एंड लैंग्वेज। चीज एक चीज ये भी है ना कि अभी हमारा जो सोसाइटी है कि थोड़ा डेवलपमेंट तो हुआ ही है हमारे तरफ, डेवलपमेंट इन द सेंस कि अगर पेट में बच्चा है माँ के तो डॉक्टर से पहले तो कोई दिखाता भी नहीं था, डिलीवरी घर में ही हो जाती थी। अभी थोड़ा लोग अवेयर हुए हैं कि डॉक्टर के पास जा तो रहे लेकिन बच्चा होने के बाद भी डॉक्टर भूल जाते हैं।
बच्चा होने के बाद भी आपको हमेशा डॉक्टर के कंसल्ट में कॉन्टेक्ट में रहना जरूरी होता है। साइन ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटीज कैन बी सीन एट स्कूल। स्कूल में हम देख सकते हैं इस तरीके का सिम्टम्स। आफ्टर द फ्यू मंथ्स प्री स्कूल शेड्यूल ए मीटिंग विद योर चाइल्ड टीचर, शेयर योर कंसर्न यू हैव। देखिए बच्चे जब स्कूल में आते हैं तो अगर इस तरीके की चीजें आपको लगती है बीइंग ए टीचर और बीइंग ए पेरेंट्स, अगर आपको लगती है कि ये डिसेबिलिटीज है तो फर्स्ट ऑफ ऑल बीइंग ए पेरेंट्स आपका क्या हक बनता है, यू विल हैव टू टॉक विद योर कंसर्न टीचर, आपको टीचर से बात करनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि पेरेंट्स बहुत कंसर्न नहीं है तो टीचर को पेरेंट्स से बात करनी चाहिए और उनके बच्चों के बारे में बताना चाहिए तो सर ये प्रॉब्लम्स बच्चे में है, इट्स नीड्स प्रॉपर अटेंशन, इसको प्रॉपर अटेंशन की जरूरत है। इस तरीके की चीजें अगर हम करें तो अभी हम लोगों ने एक चीज शुरू की है ना, रिमेडियल क्लास। रिमेडियल मीन्स क्या होता है, उपचार। रिमेडियल मीन्स उपचार, ट्रीटमेंट। तो हम उनको ट्रीटमेंट दे रहे हैं, हम उनको ट्रीटमेंट दे रहे हैं और उसका रिजल्ट हम सभी के सामने है, पॉजिटिव साइन है, बेहतर तरीके से बच्चे परफॉर्म कर रहे हैं रिमेडियल की वजह से। नेक्स्ट पॉइंट है, लर्निंग डिसेबिलिटीज शोज देमसेल्फ इन वैरायटी ऑफ एज। लर्निंग डिसेबिलिटीज खुद से बताती है अपने बारे में कि मैं हाई डिसेबिलिटीज हूं, मुझे पहचानने की कोशिश करो। पहला, व्हेन योर चाइल्ड डज नॉट कनेक्ट लेटर्स एंड साउंड। जब आपका बच्चा लेटर के साथ साउंड को अप्रोप्रिएट नहीं कर पाए तो वहां पे हम ये समझ सकते हैं कि डिसेबिलिटीज है। कैनॉट अंडरस्टैंड विथ दे रीड, अगर वो पढ़ते हैं और पढ़ के वो नहीं समझ रहे हैं तो इसका भी सेंस होता है कि द चाइल्ड इज सफरिंग फ्रॉम डिसेबिलिटीज। कैनॉट अंडरस्टैंड नंबर कॉन्सेप्ट, नंबर के कॉन्सेप्ट का उसके बारे में उसको समझ नहीं आती। कितना टाइम होता है, कैन फॉर लेटर रिमेंबर विच लेटर स्टैंड फॉर विच साउंड। सबसे बड़ी बात है कि कौन सा लेटर कौन सा साउंड प्रोड्यूस करेगा। सॉरी मैं बोलना नहीं चाहता लेकिन प्रोनाउंसिएशन तो कुछ हमारे टीचर का भी बेहतर नहीं है, इसको बेहतर करना पड़ेगा। विच वर्ड इज स्टैंड फॉर विच काइंड ऑफ साउंड। इवनिंग का हिंदी क्या होगा सर? इवनिंग को हिंदी में क्या बोलेंगे? सायं। और दूसरा शाम। शाम या शाम? शाम। दिस इज नॉट शाम, शाम। एस एच। सो दिस इज द लैंग्वेज और वर्ड। ओके सर। कैन फॉर्म लेटर रिमेंबर विच लेटर स्टैंड फॉर विच काइंड ऑफ साउंड। तो श अगर तलापे श है तो एस और एच होगा वहां, और सिर्फ दंती स जो हिंदी में बोलते हैं तो उसमें सिर्फ सिंगल एस होता है। टंग का ट्विस्ट ही वर्ड के प्रोनाउंसिएशन को देता है। पुअर मेमोरी, उसकी मेमोरी क्या होगी? पुअर होगी, चीजें याद होगी भूल जाएगी, याद होगी भूल जाएगी। डिफिकल्टी टू कम्युनिकेट पीयर्स एंड एडल्ट्स, उसको कोई भी चीज अपने पेरेंट्स को और अपने से बड़े को बोलने में परेशानी होती है, हिचकिचाहट होती है। डिफिकल्टी टू अटेंशन टू बिहेवियर, देयरफॉर कीप नोट्स ऑफ योर कंसर्न शेयर विथ योर चाइल्ड टीचर, कीप वर्क सिंपल। वैसे बच्चों को क्या करना चाहिए, हम होमवर्क कैसे देते हैं बच्चों को? सबको एक होमवर्क दे देते हैं, बट कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो डिसेबिलिटीज हैं, जितने भी साइंस सिम्टम्स हम डिस्कस कर रहे हैं तो उनका होमवर्क थोड़ा और सिंपल वे में होना चाहिए। कीप वर्क सिंपल। इफ यू सस्पेक्ट योर चाइल्ड हैज ए डिसेबिलिटीज, आस्क टू टीचर प्रिंसिपल अबाउट असेसमेंट टू डिटरमाइन, इट विल हेल्प यू एनफ। ये बीइंग ए पेरेंट्स का ये कर्तव्य बनता है कि अगर इस तरीके की बातें हैं तो टीचर से बात करें, स्कूल के कंसर्न
टीचर्स और प्रिंसिपल से बात करें कि उसको हम कहते हैं कैसे बेहतर बना सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड सर। व्हाट कॉजेस लर्निंग डिसेबिलिटीज, लर्निंग डिसेबिलिटीज के कारण क्या हो सकते हैं? वी डू नॉट ऑलवेज नो दैट व्हाई ए पर्सन हैव ए लर्निंग डिसेबिलिटीज। हम ये नहीं समझ पाते कि किसी भी पर्सन को लर्निंग डिसेबिलिटीज आखिर कैसे हो जाती है। समटाइम्स इट इज बिकॉज ए पर्सन्स ब्रेन डेवलपमेंट इज अफेक्टेड आइदर बिफोर दे आर बॉर्न ड्यूरिंग देयर बर्थ इन अर्ली चाइल्डहुड। या तो बच्चा जब माँ के पेट में है तब ये चीजें हो सकती हैं, या फिर बच्चा जब पैदा होता है तब हो सकती है। It can be caused by things such as, इसके कुछ कारण है, reason, the mother become ill in pregnancy. अगर माँ के पेट में बच्चा है और वो बहुत लॉन्ग समय से बीमार चल रही है तो ये हो सकता है कि बच्चा जो होगा वो डिसेबिलिटीज के साथ ही पैदा हो। प्रॉब्लम्स ड्यूरिंग बर्थ दैट स्टॉप द ऑक्सीजन बेडिंग टू ब्रेन, ये तो बात हो गई मदर वूम की, जब बच्चा पेट में है, जब वो बाहर आता है, बच्चा जब आता है, एट द टाइम ऑफ डिलीवरी द ऑक्सीजन, द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन शुड बी गोज इन टू द ब्रेन ऑफ द चाइल्ड, अगर वो उस तरीके से नहीं हो तो डिसेबिलिटीज हो सकती है। द अनबॉर्न बेबी हैविंग सम जीन्स पास्ट ऑन द फ्रॉम द पेरेंट्स दैट मेक हैविंग लर्निंग डिसेबिलिटीज। अर्ली हम लोगों ने बात किया कि अगर पैरेंटल एंड मैटरनल के साइड से भी अगर लर्निंग डिसेबिलिटीज है तो वो जीन्स कैरी फॉरवर्ड अगर बच्चे में चला गया तो वो बच्चा डिसेबिलिटीज का शिकार हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट इज इलनेस सच एज मेनिंजाइटिस इन इंजरी इन अर्ली चाइल्ड। मेनिंजाइटिस एक डिजीज है जो खासकर बच्चों में ही ज्यादा होती है। ब्रेन में एक मेनिंजेस होते हैं जिसमें इंफ्लेमेशन हो जाता है, जिसको उसमें बुखार बहुत तेज आता है, 104 डिग्री 5 डिग्री बुखार जल्दी उतरेगा नहीं। आप पैरासीटामोल भी खाइए जो भी खाइए। मुजफ्फरपुर की साइड में आप देखते होंगे कि बहुत सारी मौतें होती हैं जब वो लीची का टाइम आता है तो उस समय मेनिंजाइटिस बहुत हाई लेवल पर पहुंच जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड सर। डिफाइन डिसेबिलिटीज इन कंक्लूजन। अब कंक्लूजन पे हम आते हैं डिसेबिलिटीज के। इंपेयरमेंट, लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस, एवरीडे एक्टिविटी, सर्टेन पॉइंट्स है। इंपेयरमेंट, लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस, एवरीडे एक्टिविटी, इट्स मे बी कॉग्निटिव। कॉग्निटिव में आता है लर्निंग, रीजनिंग, स्पीच डिसऑर्डर। किसी चीज को लर्न करना हो, किसी चीज को बोलना हो, उसमें अगर किसी तरीके की प्रॉब्लम है तो इट्स कम्स अंडर द कॉग्निटिव डिसेबिलिटीज। मेंटल, जैसा कि वर्ड से क्लियर है, मेंटल इट्स रिलेटेड टू ब्रेन। फिजिकल, रिलेटेड टू बॉडी पार्ट्स। सेंसरी, रिलेटेड टू सेंस ऑर्गन्स और बॉडी लाइक आई, ईयर। एंड लास्ट वन इज इंटेलेक्चुअल, द कॉम्बिनेशन ऑफ कॉग्निटिव, मेंटल एंड फिजिकल एंड सेंसरी, दिस इज कम्स अंडर द इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज। डिफाइन एबिलिटी विज फॉर्मूला, एक फॉर्मूला है एबिलिटीज को डिफाइन करने का, फॉर्मूला है PSL। पी से फिजिकल, एस से सेंसरी, एल से लोको मोटिव या लर्निंग या कॉग्निटिव आप बोल सकते हैं। फिजिकल की बात करें तो इफेक्टिव पर्सन मोबिलिटी एंड एबिलिटी टू देयर अपर एंड लोअर लिम्स, अपर लिम्स लाइक हैंड्स, लोअर लिम्स लाइक लेग्स। इट्स रिलेटेड टू सर्कुलेटरी, रेस्पिरेटरी, नर्वस सिस्टम। कोऑर्डिनेशन, हैंड एंड फिंगर मूवमेंट, एग्जाम्पल प्लेइंग गिटार एंड पेंटिंग, टाइपिंग, इसमें प्रॉब्लम होती है। अगर गिटार प्ले कर रहे हैं तो
यहाँ की इंद्रिया कुछ अजीब चलेगी, यहाँ की कुछ अजीब चलती है, ये दोनों का कॉम्बिनेशन होना बहुत जरूरी है। तो दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स इन फिजिकल सेंसरी डिसेबिलिटीज रिलेटेड टू सेंस साइट हियरिंग स्मेल एंड टच एज वेल एज टेस्ट ऑल्सो। स्पाइनल कॉर्ड डिसेबिलिटीज, स्पाइनल कॉर्ड डिसेबिलिटीज ये वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि साइंस टीचर है वो समझते हैं स्पाइनल कॉर्ड ही हमारा मेन मैसेज का बॉडी में से ब्रेन तक पहुंचना और ब्रेन से बॉडी तक आना, ये इस स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू होता है। स्पाइनल कॉर्ड हमारा एक हड्डी है जो आपके सबके पीछे है, इसको बैकबोन सब लोग बोलते हैं और इसमें से बहुत पतली सी नसें ये खोखली होती है अंदर से, बाकी बोन हमारा खोखला नहीं होता लेकिन स्पाइनल कॉर्ड खोखला होता है, उसके पीछे से हमारे नर्व्स पूरे बॉडी में चली जाती हैं और बॉडी का जो पार्ट्स है लेफ्ट एंड राइट, सो द लेफ्ट ब्रेन इज टेक केयर ऑफ द राइट पार्ट ऑफ द बॉडी एंड द राइट ब्रेन टेक केयर ऑफ द लेफ्ट पार्ट ऑफ द बॉडी। सो स्पाइनल कॉर्ड डिसेबिलिटी मैसेज कैरिंग पर्सन में सफर एक्सीडेंट हेल्प ए पर्सन टू फील टच पेन एंड प्रेशर इट्स मे बी कंप्लीट और इनकम्प्लीट। अगर कंप्लीट अगर है मैसेज का नहीं जाना बिल्कुल बंद है तो दैट काइंड ऑफ सिचुएशन इज पैरालिसिस जिसको हम लकवा बोलते हैं, तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं जाती, थोड़ा बहुत अगर जा रही है तो उसको बोलते हैं इनकम्प्लीट। ब्रेन डिसेबिलिटीज माइल्ड मॉडरेट एंड सीवियर अक्वायर्ड ब्रेन इंजुरी अदर ट्रॉमेटिक कंडीशंस, विजन की बात करें हियरिंग लॉस डिफिनेस एंड लास्टली कॉजेज की बात करें सिंपल सी बात है समिंग अप में तो कॉजेज हो सकते हैं जेनेटिक्स लर्निंग डिसेबिलिटीज जेनेटिक्स हो सकते हैं, एक्सीडेंट हो सकता है, वार युद्ध झगड़ा लड़ाई घर में हो या देश में हो या कहीं भी हो, डिजीज माल न्यूट्रिशन, माल न्यूट्रिशन यानी लैक ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड पेस्टिसाइड्स, आज के दिन में जो हम चीज खा रहे हैं मार्केट से मैक्सिमम कंटामिनेटेड पेस्टिसाइड्स का यूज होता है, शायद आप लोग भी इस चीज़ को महसूस किए होंगे कि एक लौकी खरीद के कभी लाइए तो ये एग्जांपल है और नेक्स्ट डे उसकी साइज करीब डबल हो जाती है, तो ये चीज़ें हैं पेस्टिसाइड्स का यूज होगा, तो जो चिल्ड्रेन दो आर ईटिंग दिस काइंड ऑफ थिंग्स दे आर ऑल्सो टुवर्ड्स लर्निंग डिसबिलिटीज। सो दैट डिसबिलिटीज प्रेजेंट फ्रॉम बर्थ टू ऑकर ड्यूरिंग लाइफ टाइम, जैसा कि मैंने आपको बताया कि डिसेबिलिटीज का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, ये बर्थ से ही शुरू होती है, बचपन में ही शुरू होगी और टिल डेथ तक रहती है, इसको कम किया जा सकता है बिल्कुल तरीके से खत्म नहीं किया जा सकता। सो यूजुअली डिसेबिलिटीज विल बी द परमानेंट। थैंक यू ऑल ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच। बैठे हड़बड़ाइए नहीं, मत बैठा के ट्रेनिंग।